हेलो दोस्तों, तो कैसी चल रही है आपकी तैयारी? आई होप सब कुछ बढ़िया चल रहा होगा। और थैंक यू मुझे इतना प्यार और मेरे लिए दुआ करने के लिए। और दोस्तों, कुछ महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसके अंदर आपने कमेंट्स किए थे कि भाई आपने मोबाइल के अंदर टाइपिंग कैसे की है, और कौन से सॉफ्टवेयर और कौन से ऐप के अंदर की है। ठीक है, आपके सारे डाउटों को मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में लास्ट तक आप बने रहना और लास्ट तक ये वीडियो देखना। खासकर उन लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाली है जो कि मोबाइल से टाइपिंग करना चाहते हैं। ठीक है, तो मोबाइल से टाइपिंग करने के लिए सबसे पहले दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, कीबोर्ड और ये ओटीजी। ओटीजी आपको मोबाइल की शॉप पर मिल जाएगी। इस टाइप की ओटीजी होती है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। होती है ओटीजी, ये आपको 40-50 रुपये की मिल जाएगी मोबाइल की दुकान पर। ठीक है, ऑनलाइन मत लेना। ऑनलाइन ये 150-200 रुपये की आएगी। ऑफलाइन आपको 40-50 रुपये की मिल जाएगी। और कीबोर्ड भी आपको ऑफलाइन ही लेना है। 250 से 350 रुपये तक का आ जाएगा। दोनों चीज़ मिलाकर आपकी 400 के लगभग आ जाएगी। ठीक है, और चेक कीबोर्ड को चेक करके लेना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है नया होने के बाद भी कीबोर्ड कई बार खराब हो जाता है। तो इसमें कीबोर्ड चेक करके लेना, सारी की दबाकर एक बार चेक कर लेना कि ये सब चल रहे कि नहीं चल रहे। ठीक है, कीबोर्ड ले लेना, और वो भी यूएसबी केबल वाला कीबोर्ड लेना है, जैसे कि ओटीजी के साथ आप कनेक्ट कर सको। इन दोनों को इस तरीके से कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद फ़ोन में आपको कनेक्ट करना है। फ़ोन में कनेक्ट करने के बाद आपके पास एक ऑप्शन आएगा कनेक्ट करने के लिए यस और नो का। ठीक है, आपको यस करना है, आपका कीबोर्ड फ़ोन के साथ इजीली कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद आपको किस सॉफ्टवेयर और ऐप में टाइपिंग करनी है, तो मैं आपको बता दूं कि मैं किसी ऐप या सॉफ्टवेयर में टाइपिंग नहीं करता हूं। मैं कनेक्ट करने के बाद गूगल पे जाता हूं, गूगल में लिखता हूं ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट। ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट के बाद कई साइटें खुल जाती हैं। तो मुझे कौन सी साइट अच्छी लगती है, कौन सी पसंद है, मैं आपको प्रैक्टिकली करके बताऊंगा। तो इसके लिए फ़ोन पर ले जाता हूँ मैं आपको, और फ़ोन पर सब कुछ करके बताता हूँ कि मैं किस तरीके से कनेक्ट करता हूँ और कौन सी साइट पे जाकर टाइपिंग करता हूँ। तो चल, मैंने कनेक्ट कर दिया है। ऊपर एक ऑप्शन आया होगा, ठीक है, इस पर मैं क्लिक करूँगा। और देखो ये पहले से ही मेरा क्या है, ऑन हुआ पड़ा है कीबोर्ड, तो ये दिखा नहीं रहा है। अगर कई मोबाइलों में क्या होता है कि ऑप्शन पता नहीं लगता है, तो आपको क्या करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाकर यहाँ सर्च बॉक्स में लिखना कीबोर्ड। ठीक है, पहला ही ऑप्शन आ गया कीबोर्ड और माउस का। इस पर क्लिक करना है और अपना कीबोर्ड को ऑन कर लेना है। ठीक है, बैक लेता हूँ मैं। अब आप पूछ रहे थे कि मैं किस सॉफ्टवेयर और किस ऐप में टाइपिंग करता हूँ, तो कोई ऐप सॉफ्टवेयर नहीं है। मैं सीधा गूगल पे जाकर आपको मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से करता हूँ मैं। तो गूगल पर जाऊँगा और गूगल पर लिखूँगा ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, पहले से ही लिखा हुआ है, तो इसी पर मैं क्लिक कर दूँगा। पहला ही ऑप्शन आ रहा है फ्री ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। ठीक है, इसको मैं फ़ोन की स्क्रीन पर ऐड करूँगा, जैसे कि कभी भी मैं इसको खोल सकूँ। तो ऐड करने के लिए क्या करते हैं, 3 पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं ऊपर की तरफ, 3 पॉइंट पर क्लिक करूँगा। ऐड टू होम स्क्रीन, इस पर क्लिक करूँगा और ऐड कर दूँगा। बैक करता हूँ। देखो नीचे की तरफ ये फ्री ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट इस तरीके से ऐड हो जाएगा। ठीक है, ये खुल गया है। अब इजीली आप टाइपिंग कर सकते हो। मगर मेरा कौन सा फेवरेट साइट है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरा फेवरेट साइट है टाइपिंग प्रैक्टिस, क्योंकि इसमें लेसन होते हैं। लेसन वाइज आप क्या है टाइपिंग कर सकते हो। ठीक है, इसको मैं जूम कर लेता हूँ, और जैसे कि आपको अच्छी तरीके से दिखाई दे, तो इस मोबाइल को मैं इस तरीके से कर लेता हूँ। ठीक है, एक बार करके दिखा देता हूँ आपको टाइपिंग।
जब भी मैं टाइपिंग प्रैक्टिस करता हूँ तो टाइम या 1 घंटा या 30 मिनट कर देता हूँ। तो इसका पहले से ही 30 मिनट हुआ पड़ा है। तो टाइपिंग को देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हो मेरी स्पीड कितनी है। इसको हटा देता हूँ। आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कोई भी अगर डाउट रह गया हो आपका तो कमेंट्स में ज़रूर बताना। मैं कोशिश करूँगा आपके सारे डाउट को क्लियर करने की। ठीक है, ज़्यादा मैं लंबी इस वीडियो को बनाना नहीं चाहता। तो